यू आर अ डेटा साइंटिस्ट, दो मूवीज कर रखी हैं, चार गेम सैक्रिफाइस करोगे अपने लव के लिए जो आप नो बहुत ही तगड़ा पैकेज है, मतलब नौकरी बहुत जल्दी मिल जाएगी यार। चार लेजेंड्स की चार टीम्स, 20 गेमर्स, 28 डेज और 50 लाख का बिग प्राइज मनी। इट्स द बिगेस्ट थिंग एवर इन गेमिंग एंटरटेनमेंट। KFC Playground, powered by Mac and Sunfeast Dark Fantasy. In the world's first gaming entertainment show, Playground में एंट्री से पहले मेंटोर्स के सामने कंटेस्टेंट्स का चल रहा है ट्रायल। After this, we'll have Playground Player Auction, जहां हमारे मेंटोर्स बिड करेंगे अपने फेवरेट कंटेस्टेंट्स के लिए। Today we'll meet Ruchir Kumar को, whose answers will go in circles, leaving mentors confused. नहीं, एक बार वो जॉब समझाओ। सारे पेरेंट्स कहेंगे, ओके, हमारा बच्चा अच्छा कर सकता है और देश का नाम रोशन कर सकता है। बट बेटा, करते क्या हो? उसके बाद हम मिलेंगे अनिल महेंद्रकर से, जिनके ब्लंट आंसर्स ने किया मेंटोर्स को स्टार्टल। मेरा जब स्टार्ट हुआ रील्स का, मेरा दोस्त है, मैंने उसने देखा रील्स। अच्छा, वो कैरी के साथ रहता है? अच्छा करता है। अच्छा, वो ना ट्रिगर के साथ रहता है, तो वो नहीं चाहिए यार। लेकिन सबसे पहले मिलेंगे सिद्धि महाजन कट्टी से, जो कि है एक मल्टी टैलेंटेड गर्ल। पेंटिंग, डांसिंग, गेमिंग, आपको क्या नहीं आता बस वो बता दो। Hello, we have Siddhi with us, who's a data scientist. Kafi strong handshake tha, main thodi ke liye aisi ho gayi thi. Tell us something about yourself. I'm Siddhi and I'm 23 years old. I did my first debut movie in 2016 for the movie named Anandam. National crush bhi rahi hain aap. National crush to nahi hu, maybe like in the Malayalam industry, I have been small, thota sa. Kai logon ko crush tha, sach sach bata do, blush kar lo. Camera ke samne. Anyway, I have a game for you, okay, which is called Beach Buggy. Ore, aaiye. Oh, bhai. Aapki dhamal ke saath start kar rahe hain. Oh, bete. Bhai, ye to all rounder nikle the. Aap Mumbai aa rahe ho bolunga. ye perfect player hai. Oh. Are kahan didi? Aap kaise mere ko laga koi shortcut mara? Bolta hai iska laga koi shortcut mara. Mere ko shortcut mara, game complete. Bro, मेरे को यकीन नहीं हो रहा, यही कितना टैलेंट है इसमें। 3, 2, 1 and finish. Very nice, very impressive. Thanks. All the best. आपके मेंटर्स आपका वेट कर रहे हैं। Okay. I'm Siddhi and I'm 23 years old और मैं बैंगलोर में रहती हूँ। I've completed my BBA majoring in finance and I also create content on Instagram. Instagram gave me this whole new platform to explore this talent that I have, and I love creating content till date. And I also act in South Indian films. मेरी पहली डेब्यू फिल्म मलयालम में थी फॉर द मूवी नेम आनंदम इन 2016. माय फेवरेट गेम अमंग अस. आई लव डांसिंग, आई लव पेंटिंग, आई ऑल्सो लव ट्रैवलिंग, एंड आई बिलीव इट्स जस्ट मी बीइंग मी. I believe in simple living because I get to do what I want to do and what I like the most. I love learning new things and this platform will allow me to learn new things, experience this adventure, and also, the most importantly, to win this show. Nice. Bahut badhiya. Thanks. Sabse pehle to mera question hai. You are a data scientist. Do movies kar rakhi hain. Char movies kar rakhi hain. Painting, dancing, gaming, and you have the best time also. थैंक यू. आपको क्या नहीं आता बस वो बता दो. I sing very terribly. I also think you have good speaking skills. Thank you so much. बहुत ही तगड़ा पैकेज है, मतलब नौकरी बहुत जल्दी मिल जाएगी यार. अरे, मैं नौकरी कर रही हूँ अभी. अच्छा, अच्छा नौकरी भी कर रहे हो? या आई वर्क एट म्यू सिग्मा, दैट्स व्हाई आई एम अ डेटा साइंटिस्ट एंड आई लीड अ प्रोजेक्ट देयर. पर्सनालिटी वाइज आपका वीकनेस जानना है. जब मैं गुस्सा हो जाती हूँ, आई एंड अप क्राइंग. जब मैं बहुत इमोशनल हो जाती हूँ, आई एंड अप क्राइंग, एंड दैट्स काइंड ऑफ लाइक अ वीकनेस. वन रीजन व्हाई यू केम ऑन दिस शो प्लेग्राउंड? टू विन इट. I love taking challenges. My name is Siddhi and it means accomplishment. Aur jo bhi challenge maine liya hai life mein bhi, I've been able to accomplish it till date. Touch wood, thank you. Ye game kabhi pehle khela tha? Suna tha, pehle kabhi nahi khela. Matlab main yahan baith ke dekh raha tha, I was like koi aur khel raha hai shayad. That makes gaming cool. Thank you. Hame dekh lo, sabke chashme lag rakhe hain. Nahi, mere paas bhi chashma hai. You are open to love and wants a guy who will accept you for who you are. Yeah. यहाँ पे कोई पसंद आ गया बहुत. क्या आप वो गेम सैक्रिफाइस करोगे अपने लव के लिए जो आप? No.
So you have also played FIFA. Do you मतलब? Oh, that's a very funny story. मेरे दोस्तों के साथ मैं गई थी and they said okay चलो we'll do 2-2 right like team. Co-op. हाँ yes. तो वैसे मैंने खेला and I was actually like up. Above my sofa and I said, oh, like, yeah. And then I did a self-goal, so I'm still not good at FIFA. And I scrimmed and then that's when I realized that it was... Achha, वैसे टीम कौन सी थी, आपकी याद है? चलो वो टीम जो छोड़ो, आपको यहाँ किसके टीम में आना, ये बताओ. I know all of y'all are very strong enough in your own ways and you'll know where I'll fit in the best. You're gonna fit in every place. Thank you so much. Thank you. Nice lovely meeting you. तू रुक मत, खुद को अपग्रेड कर, क्योंकि तेरा कंपटीशन कोई और नहीं, तू खुद है. अर्बन का ग्रुप, अपग्रेड योरसेल्फ. हाय अगेन. थैंक यू. काफी खुश लग रही हो? हाँ. अंदर कैसा था, मजा आया? एक्चुअली मजा आया बहुत. थैंक यू सो मच. सी यू अगेन एंड ऑल द बेस्ट. लवली. ये तो वो है सर्वगुण संपन्न, सब आता है ये भाई. की प्लेयर है, पता है भाई, इसको सब कुछ आता है. ये की प्लेयर है, बहुत बड़ा की प्लेयर है. थिएटर एक्टिंग ये और वो कॉमेडियन जो था, दो ये दो बंदे अभी तक के बेस्ट है. वो वाला हर्ष. प्लेग्राउंड प्लेयर ऑक्शन में हमें पता चलेगा सिद्धि महाजन कट्टी किसकी टीम में बना पाएंगी अपनी जगह. वेलकम टू प्लेग्राउंड रोचेर. ट्राई आउट से आज क्या करने वाले हो, क्या प्लान है? स्टमक में बटरफ्लाइज थोड़े वो पॉप कर रहे हैं, स्टेज पे जाके पता चलेगा कि कैसा होने वाला है. यहाँ भी एक गेम चलने वाला है, अभी जो आपके मेंटर्स आपको देखेंगे खेलते हुए, उसका नाम है बीच बगी. ऑलराइट एंड द गेम स्टार्ट्स. क्या बात है, नहीं आता. कोई नहीं, वो वापस ट्रैक पे ला देते हैं. बहुत बोरिंग गेम प्ले है यार. यू आर वेरी क्लोज टू द फिनिशिंग लाइन. एंड यस, तैयार हो मेंटोस से मिलने के लिए? क्या लगता है इस गेम प्ले पे रोस्टिंग होगी? हो सकता है. थ्री वर्ड्स फॉर यू, ऑल द बेस्ट. थैंक यू. हेलो, माय नेम इज रुचिजा, आई एम 21 ईयर ओल्ड, आई करंटली लिव इन मुंबई एंड माय प्रोफेशन, आई एम द फॉर्मर कंटेंट हेड एट वेलोसिटी गेमिंग. इसके पीछे रीजन था मेरे इस प्रोफेशन में आने से, आई यूज्ड टू प्ले अ लॉट ऑफ गेम्स PS पे, गेमिंग कैफे जाके. सो मेरा इंटरेस्ट बढ़ा, किसी को पता नहीं था कि इंडिया में इतना सीन ग्रो होगा गेमिंग का. इंस्पिरेशन मेरा फॉरेन क्रिएटर्स हैं, देयर इज फनेटिक पावर, देयर इज लुडविग, लाइक देयर टू वर्ड्स, ऑप्टिमिस्टिक क्रिएटिव. सोशल मीडिया का बहुत बड़ा ग्रास्प है ऑडियंस पे एंड आई डोंट वॉन्ट टू मिस इट. अगर सिमिलर माइंडेड और क्रिएटिव लोग हों तो कैसा कॉन्टेंट एक साथ निकल सकता है. सो माई ड्रीम इज टू create a content house and playground मेरे को help करेगा उस चीज में, because मेरे को audience जानेगी and मेरे को similar minded लोग मिलेंगे जो अच्छा content बना रहे हैं. Cool. Nice. Cool. तुम वो रह चुके हो ना, मैनेजर रह चुके हो. Content manager. Content manager. तो एक बार जैसे मम्मी पापा को समझाते हैं ना अपनी, एक बार वो job समझाओ. Job. तो जैसे मेरा ये mindset कि gaming कैसे हुआ बहुत ज़्यादा, तो पेरेंट्स के सामने न्यूज़ मीडिया और न्यूज़पेपर वो ज़्यादा देखते हैं. ठीक है, सबसे पहले सुबह पापा को न्यूज़पेपर चाहिए, मम्मी देख रही है अगर सीरियल, बीच में न्यूज़ आ रहा है, न्यूज़ देखेंगे. सारे पेरेंट्स कहेंगे ओके, इसमें भी स्कोप है, हमारा बच्चा अच्छा कर सकता है और देश का नाम रोशन कर सकता है. बट बेटा करते क्या हो, अपना तुम जो अच्छा, करते हो हाँ, मेरे को लग वो नहीं, नहीं मैं पूछ रहा हूँ हाँ. जो तुम्हारी जो तुमने लिखा है वो जॉब कंटेंट मैनेजर. तो ये जो जॉब है इसको जैसे मम्मी पापा को समझाओगे ना मैं क्या करता हूँ, वैसे समझाओ. अगर आप एक क्रिएटर हो तो उनको क्रिएटर तो नहीं समझ आएगा, उनको एक्टर समझ आएगा, क्योंकि इंडिया के फेमस एक्टर्स हैं. तो उनके लिए प्री प्रोडक्शन, स्क्रिप्ट से लेके प्रोडक्शन, शूट से लेके उसका पोस्ट प्रोडक्शन, एडिट से लेके जो आउटपुट जो ऑडियंस देखेगी वो मैं करता हूँ. ओके रुचिर भाई, एक बात बता, इस जॉब में क्या बहुत पैसा है क्या? पैसे का तो नहीं पड़ा, बट मैंने देखा 11 लाख रुपए क्रिप्टो में कैसे हार गया था? ये मम्मी पापा के 11 लाख है क्या? नहीं नहीं, खुद के थे. सीएस के अकाउंट्स की वो आती है ट्रेडिंग वगैरह, तो उसमें मैंने और मेरे एक दोस्त ने स्टार्ट किया था, वो बहुत चला, फिर सीएस बंद हो गया धीरे धीरे. क्रिप्टो तो समझ नहीं आता था लोगों को, तो इसमें स्कैम हो गया, कहीं रिपोर्ट नहीं कर सकते थे. स्कैम हुआ है इधर, स्कैम ही हो गया. 11 लाख. बट बात यह है तेरे को कितना चुपते हैं, जो हो गया वो हो गया, क्या कर सकते हैं. You want to establish a content creating house for upcoming content creators. क्यों? क्यों करना है तुम्हें ये?
इंडियन फैमिलीज में एक्सक्लूसिविटी बहुत पसंद है सबको. माइक्रोसॉफ्ट गूगल एक्सक्लूसिव है तभी पेरेंट्स खुश होते हैं कि हमारे बेटा माइक्रोसॉफ्ट में, हमारे बेटा IBM में गया, गूगल में गया, इंटेल में गया. एंड ये प्लेटफॉर्म का मेनली मोटिव क्या होगा, किसी को घूमना नहीं पड़ेगा. मतलब एज बिजनेस परस्पेक्टिव, एज समिट परस्पेक्टिव, एजुकेशन परस्पेक्टिव, इन 5 लोगों के पास जाना है, इन 8 लोगों के पास जाना है. सही सही. तुम्हारे इंस्पिरेशन आउट ऑफ कंट्री के गेमर्स है, तो इंडियन गेमर्स या स्ट्रीमर्स कहाँ लैग कर रहे हैं? सबका तो नहीं कह सकता, बट जो लैग कर रहे हैं, लाइक जिनका चैनल जा रहा है ऐसे और फिर यहाँ आ रहा है, मेनली जो रिटेंशन पे फोकस करना चाहिए, एक लॉयल ऑडियंस बनानी चाहिए. बहुत सारे लॉयल नहीं बना पा रहे, सिर्फ एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं. एक वीडियो वायरल हो गया, सेकंड 100 के जाएगा कोई नहीं है, दूसरा 1 मिलियन जाएगा, कोशिश करेंगे, वही 15-20 हज़ार पे रह जाता है. जो वर्क कर रहा है उस पे आगे काम करो. अगर मेरी कोई एक चीज पे व्यूज आ रहे हैं तो इसका मतलब मैं वही बनाता जाऊं. पॉइंट वाज स्ट्रीमिंग, वी हैव शिफ्टेड टू वीडियोस. ठीक है, चलो, थैंक यू भाई. वेलकम बैक रुचि. हेलो, हाउ वाज इट? अच्छा था. जैसे मैं मैनेजमेंट से हूं तो इनको इनसाइट जानने थे, जितना मैं जानता था उतना मैंने बताया. ऑल द बेस्ट फॉर फ्यूचर, लेट्स सी. थैंक यू. बहुत सीखना है, बहुत कुछ. मैं कह रहा हूँ बहुत ज्यादा नैरो माइंडेड है अभी. हाँ एग्जैक्टली. लास्ट में उसने ये नहीं बताया कि इंस्पिरेशन क्या लैक कर रहा है. लाइव स्ट्रीम के तो परे चला गया ना. स्ट्रीमर्स की बात होती है तो लाइव स्ट्रीम की बात, तो वीडियो पे आ गया वो. क्वेश्चंस डक कर रहा है. अबे ये चीजें मतलब लिटरली बच्चे को पता है. बहुत ही जेनेरिक आंसर. कुछ इंटरेस्टिंग नहीं लगा. कुछ नहीं है. प्लेग्राउंड प्ले ऑक्शन में हमें पता चलेगा रुचिर कुमार किसकी टीम में बना पाएंगे अपनी जगह. हाय, व्हाट्स अप? या आई लाइक योर स्माइल. थैंक यू सो मच. This is Anil Mahendrakar. Please अपने बारे में कुछ बताइए हमारे audience को. I'm from Mumbai. मैं content creator हूँ, the OG content creator you can say. हम copy नहीं करते. So we have a game for you which is called Beach Buggy. सच में मैं बुरा खेल रहा हूँ. 1.5 मिनट में आधा भी नहीं हुआ है, तब possible ही नहीं. Gaming के तो मुझे हाल समझ आ गए हैं. अबे ये तो घुमा देता है जैसी सीधी होती है. टायर अच्छे नहीं है गाड़ी के. टायर अच्छे नहीं है. ठीक है भाई. ये बोला है उसने. टायर अच्छे नहीं है. लिख लेते हैं. पॉइंट टायर. कैसा लगा गेम खेल के? ऐसा फील हो रहा है. यू आर अबाउट टू मीट योर मेंटर्स. ऑल द बेस्ट. या थैंक यू. ओके, प्लीज गो टू योर मेंटर्स. शायद मैं खो गया था मंजिल को ढूंढते हुए. मंजिल तो दिखी पर उसके पास पहुंचने का रास्ता नहीं. मस्कुलर डिस्ट्रॉफी, ये एक डिजीज है जो आपके लोअर लेग मसल को एज बाय एज वीक करता रहेगा. एंड दिस डिजीज कैन नॉट बी क्योर्ड, बट यू कैन गिव योर बेस्ट टू मेंटेन योरसेल्फ. बट एक बात बोलना चाहूँगा, उसके बाद मैं नहीं रुका. स्लो क्यों ना हो, कामयाबी की सीढ़ी में चढ़ता गया. और फाइनली जिस गली में मैं भटकता रहा, आज उसकी तारीफ में लोगों को बया करता रहता हूँ. मेरे पास एक ही जरिया है अपनी कहानी को बताने के लिए, बाय कंटेंट क्रिएशन या फिल्म मेकिंग थ्रू. मेहनत से लोगों का प्यार मुझे मिलता गया और मैं कंटेंट बनाता गया. जिंदगी भर बहुत एम किए हैं, इसलिए CS:GO खेलना मुझे बहुत पसंद है. आ रहा हूँ मेरा सेंस ऑफ ह्यूमर लेकर लोगों को हंसाने और रोस्ट करके बाकियों को रुलाने. पर इस शो में आकर कोई एक बड़े कॉन्टेंट क्रिएटर से तो ये ज़रूर बुलवाऊँगा कि मिस्टर अनिल महिंद्राकर तू कड़क है. सो ये था मेरी कहानी का एक पन्ना. गुड गेम ब्रदर, गुड गेम. मैं गेम नहीं खेलता, आई एम कंटेंट क्रिएटर. ये रहा आपका टाइमर. अबाउट द डिजीज दैट यू हैव, चिल भाई, कोई टेंशन नहीं लेनी, मस्त काम कर. बहुत टाइम लगा ये ओपन अप करने के लिए, बट ठीक है. ये बताओ यार, तुम्हारी हमने आवाज सुनी थी जरा, मॉडल साहब इन्होंने क्या कहा था? वो आपने कहा था टायर अच्छे नहीं है. वो तो बोल दिया मैंने, मतलब ऐसे ही बोल दिया. हाँ पता है, ऐसे ही बोला है. आपने लिखा है He considers his work funny, emotional and impactful. Yeah. आप मुझे ये बता दो, आपको impactful कैसे लगता है अपना काम? कॉमेडी कंटेंट क्रिएटर्स जब करता हूँ तो मैं चाहता हूँ कि बीच बीच में मैं ऐसा कुछ एक्सप्लेन करूँ लोगों को, जो भी मेरा एज क्राइटेरिया में लोग मुझे देख रहे, कि उनको फिर अरे अच्छा ऐसा भी है, ऐसी चीजें भी है. फॉर एग्जाम्पल, मैं फेस्टिवल्स के रील्स बहुत अच्छे क्रिएट करता हूँ. आई फील, मैंने रक्षाबंधन का एक फील किया था. बहन मुझे राखी पहन रही है, उसने मेरे को खिलाया, सब खिलाया, मैं मस्त था, किस जेब में हाथ डाल रहा हूँ तो मेरा जेब खाली है, तो मम्मी पीछे से पैसे दे रही है. ओके. तो उसको स्लो में इम्पैक्टफुल करके मैंने वो इमोशनल
अच्छा यहाँ पे आपने ना लिखा है चूजी इन कंटेंट एंड प्रेफर्स नॉट टू डू कोलैबोरेशन, ये क्या वो है कोलैब नहीं करना? यहाँ तो हम इमोशनल हो यार। मेरा जब स्टार्ट हुआ रील्स का तो एवरीवन इज कमिंग टुगेदर कोलैब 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 कर, तो मैंने एक दिन सुना ऐसा, मैं नाम लेना चाहूँगा, एक दिन मैंने सुना कि मेरा वो दोस्त है, मैंने उसने देखा रील, अच्छा वो उसके साथ रहता है ना, मतलब उसके साथ रहता है ना, अच्छा वो कैरी के साथ रहता है, अच्छा हाँ है ही ना, अच्छा वो कैरी के साथ रहता है, अच्छा करता है, अच्छा वो ना ट्रिगर के साथ रहता है, वो नहीं चाहिए यार। मेरे को क्या लगता है ना, तुम्हें कोलैबोरेशन नहीं पसंद और तुम चूजी भी हो, तो तुम दूसरे लोगों के साथ कैसे काम करोगे? टीम वर्क में बहुत अच्छा हूँ, मैं चूजी हूँ, बट मैं कन्विंस करूँगा ट्राई। अभी हम टीम में 5 जन, सबके अलग अलग दिमाग है, राइट? अभी एक टास्क है, आई विल गिविंग माई बेस्ट कि ऐसा कर सकते ऐसा कर सकते, सब लोग दे रहे, तो आई विल ट्राई टू कन्विंस कि ऐसे से भी कर सकते, और मैं ऐसा नहीं है कि मेरा ही सुनो, मैं इनपुट्स लेता हूँ, मैं टीम से देखूंगा, मैं नहीं देखूंगा खुद के। बस एक लास्ट क्वेश्चन है मेरा, कौन सी टीम में आना चाहते हो? कैरी के टीम में जाना है। थैंक यू अनिल, थैंक यू सो मच, थैंक यू अनिल, थैंक यू फॉर कमिंग। आई लव्ड इट ब्रो, पर्सनली सो मच। मैं बताता हूँ, मेरे को सही बताऊँ तो ऐसे बाहर नहीं आना, मेरे लिए इट वॉज नो, मेरे लिए फ्लैट था। सच बताऊँ एक्साइटमेंट इसका ऐसा लगा, अगर ये कंटेंट हाउस रहेगा सामने वाले के हिसाब से जलिन नहीं होगा। अगर गेमर कम है ना तो एंटरटेनर ज्यादा होता है, तो भी वो भी नहीं लगा, वो नहीं लगा, दोनों ही ना, दोनों ही लगा मेरे को। प्ले ग्राउंड प्ले ऑक्शन में हमें पता चलेगा अनिल महेंद्रकर किसकी टीम में बना पाएंगे अपनी जगह। माय फेलो कंटेस्टेंट्स बीवेयर, आग लगाने आई हूं यहां पे। अगर आप मेरे को देखना चाहते हो इस शो में तो चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो एंड दोस्तों के साथ शेयर करो। KFC Playground, powered by Mac and Sunfeast Dark Fantasy.